सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। सो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ग्रीन लिंटर सिरप, जो कि आज इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। क्या क्या इसके यूजेस हैं, साइड इफ़ेक्ट हैं, डोजेज़ हैं, किस काम ये आती है, क्या इसकी एमआरपी होने वाली है। ग्रीन लिंटर सिरप के बारे में जानने से पहले अगर आप वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जैसे कि आपको ऐसी वीडियो आगे देखने को मिलेगी। आओ चलिए इसके बारे में बात करते हैं। पहले तो ग्रीन लिंटर्स की एमआरपी जान लेते हैं, कितने रुपये की आती है। 135 रुपये में आपको हर एक मेडिकल पे ग्रीन लिंटर सिरप आपको मिल जाएगा। बिना डॉक्टर की सलाह से भी मिल जाएगा आपको नॉर्मल मेडिकल स्टोर पे। ऑनलाइन भी आप इसे देख सकते हैं। बात करते हैं ग्रीन लिंटर्स के सॉल्ट की। इसमें क्या क्या सॉल्ट होते हैं। इसमें डेक्सोमेथासोन होता है, क्लोरोफेनामाइन होता है, गोवाफेंसिन होता है, अमोनिया क्लोराइड होता है। ये सारे सॉल्ट इसमें देखने के लिए मिल जाते हैं। बात करते हैं किस काम आती है, इसके यूज़ के बारे में चलते हैं। इसके जो यूज़ रहते हैं वो एक कॉमन कोल्ड में आते हैं। नज़ला, खांसी, जुकाम, कुछ भी ऐसी शिकायत हो आपके, या गले में इरिटेशन हो रही हो, या इचिंग हो रही हो, दर्द हो रहा हो, सूखी खांसी हो आपके, एंटी कफ हो या एंटी एलर्जिक चीज़ें हो कोई ऐसी, तो उसमें ये काम आती है ग्रीन लिंटर सिरप, जो कि इसे सारे लोग ले सकते हैं। सब लोग इसे इसलिए ले सकते हैं, इसे नॉन नार्कोटिक दवा है, ये एंटी एलर्जिक दवा है। कॉमन कोल्ड के लिए इस्तेमाल की जाती है। कफ़ के लिए तो ज़्यादातर बेहतर रिजल्ट माना गया है इसे कफ़ में यूज़ करने के लिए। बात करते हैं हम डोजेस की, इसे कैसे लेना चाहिए। मात्र तो इसे दिन में 2 बार लेना चाहिए। अगर आपको ज़्यादा है तो 3 बार लेना चाहिए। 5 से 10 ml। 6 साल से कम के बच्चे हैं तो वो इसे ना लें। अगर आपको लेनी है तो डॉक्टर की सलाह से लेंगे, वो आपको ड्रॉप देंगे या सिरप देंगे छोटा। आप इसे लीजिए चम्मच, एक एक चम्मच डेली, कम से कम 10 या 5 दिन आप इसे ले लीजिए। अगर ज़्यादा है तो 3 टाइम ले लीजिए एक एक चम्मच। बात की जाए इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो आपको उल्टी होने की संभावना रह सकती है, आपको दस्त हो सकते हैं, बॉडी में इचिंग हो सकती है, एलर्जी सा जैसे रेडनेस हो जाना हो सकता है, नींद आना ज़्यादा हो सकता है आपको। अगर ये आपका 5 से 15 दिन में अगर ठीक नहीं हो सकती है दवा, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाइए। उसमें एंटीबायोटिक मिला के आपको सही डोज दे सकते हैं वो। क्या पता आपको एंटीबायोटिक की ज़रूरत पड़ सकती है, तो इसलिए आप डॉक्टर को दिखा के आपके डोजेज़ वो इसे देख के कर सकते हैं सही। अगर आपको और कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे कि सर की दवाइयाँ चल रही हो, या एपिलेप्सी हो, या आपका क्या कहते हैं बीपी की दवाइयाँ चल रही हो, तो प्लीज़ आप इसे डॉक्टर की सलाह के बिना मत लीजिए। अदरवाइज़ आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू सो मच।